एक ऐसा भूकंप जिसमें लगभग 20,000 से अधिक लोग जो है मारे गए थे और यह जो है भारत के गुजरात में आया था और दिन भी जो था 26 जनवरी 2001 थी और सुबह का 8 साढ़े 8 बजे का टाइम था। तो आज चलिए उसी वीडियो को हम लोग जो है 3D में देखते हैं और उसका जो है महसूस करते हैं कि क्या नुकसान हुआ था और कितना भयानक जो है ये भूकंप था। यह पूरा वीडियो पृथ्वी देखिए साथियों। जो मनुष्य का एकमात्र निवास स्थान है, निरंतर परिवर्तन से गुजरती रही है। यह हरी भरी धरती लगातार हुए बदलावों का ही नतीजा है। आने वाला है भूकंप। अरे अभी तक नीचे गिर रहे हैं। फ्लाइट के लिए ले जाना। चलो चलो। चलो भूकंप आने वाला है, टेंशन मत लो।